Hello friends and welcome back to my channel, and today we are going to learn one more new topic. Today's topic is toggle checkbox. तो दोस्तों, टॉगल चेकबॉक्स एक नया एक्सटेंशन है. चेकबॉक्स नहीं, रैदर हम इसे बोलेंगे टॉगल चेकबॉक्सेस. यह एक्सटेंशन जिसके बारे में मैं आज आपको बताने जा रही हूँ, यह बहुत काम का एक्सटेंशन है और ज़रूरत होने पर हमारा बहुत सारा समय बचा सकता है. इसी तरह का एक एक्सटेंशन क्लिक ऑल चेकबॉक्सेस के नाम से क्रोम के पास पहले था, लेकिन अभी कुछ समय से इस एक्सटेंशन को गूगल क्रोम में डीएक्टिवेट कर दिया गया है और इसलिए कई मित्रों ने पूछा था कि कुछ इस तरह का नया एक्सटेंशन अवेलेबल हो या कोई नया फैसिलिटी अवेलेबल हो तो बताया जाए. तो अभी हाल ही में मुझे यह नया एक एक्सटेंशन मिला जिसे मैंने यहाँ यूज़ करके देखा है. यह एक्सटेंशन बिल्कुल क्लिक ऑल चेक बॉक्सेस की तरह ही काम करता है. तो टॉगल ऑल चेक बॉक्सेस, ये जो है टॉगल चेक बॉक्सेस एक्सटेंशन मिल रहा है आपको क्रोम वेब स्टोर में. क्रोम वेब स्टोर में जब आप इसे इंस्टॉल करेंगे तो जैसा कि आप जानते हैं, यहाँ पर आपको एक बटन मिलेगी ऐड टू क्रोम. क्योंकि मैंने पहले से ही इंस्टॉल करके रखा हुआ है इस एक्सटेंशन को, तो यहाँ पर जो बटन दिखाई दे रही है वो है रिमूव फ्रॉम क्रोम. इसकी जगह पहली बार इंस्टॉल करने पर आपको जो बटन मिलेगी वो है ऐड टू क्रोम. इस एक्सटेंशन को जब आप ऐड कर लेते हैं तो इस पोर्शन में जहां आप देख पा रहे हैं, ये एक्सटेंशन आकर के ऐड हो जाता है और इस एक्सटेंशन को आप पिन करके रख सकते हैं. जैसा कि मैंने इस पिन बटन पर क्लिक करके एक्सटेंशन को यहाँ आप देख पाएंगे पिन मोड में रखा हुआ है. यह एक्सटेंशन कब काम आता है? जब आप किसी वेब पेज में बहुत सारे चेक बॉक्सेस, जो भी अवेलेबल चेक बॉक्सेस हैं, उनको एक साथ सिंगल क्लिक में चेक करना चाहते हैं तो इस बटन को यूज़ कर सकते हैं. केवल चेक करना ही नहीं, यह टॉगल मोड में दोबारा क्लिक करने पर सारे चेक बॉक्सेस को अनचेक भी कर देता है. तो आइए देखते हैं यह कैसे काम करता है. यहाँ पर जैसा कि आप देख रहे हैं, यह चेक बॉक्स के फॉर्म में एक्सटेंशन यहाँ पर अवेलेबल है. आप पिन कर सकते हैं और केंद्रीय विद्यालय की जिस फैसिलिटी में ज़्यादातर हम लोग कभी कभार इसको यूज़ करते हैं, उस फैसिलिटी के बारे में बताना चाहूँगी. यह हमारी यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की साइट है जहाँ लगभग प्रतिमाह या हर तिमाही हमें बहुत सारा काम और रिकॉर्ड्स वेरीफाई करने होते हैं और ऐसे लगभग 1000-2000 रिकॉर्ड्स को चेक करना होता है. एक पेज में 10 से 20 रिकॉर्ड्स होने के चांसेस होते हैं. तो जैसा कि मैंने इस एक्सटेंशन को पहले ही इंस्टॉल किया हुआ है, तो आप देखिए इसे मैंने क्लिक किया, हमारे सारे के सारे चेक बॉक्सेस आप देख पाएंगे चेक हो चुके हैं. जैसे ही मैं इसे दोबारा क्लिक करूँगी, यह चेक बॉक्सेस हमारे अनक्लिक हो गए. तो यह टॉगल मोड में काम करता है. एक बार क्लिक किया तो चेक, दोबारा क्लिक किया तो अनचेक. इस एक्सटेंशन के बारे में एक ज़रूरी बात मैं आपको बताना चाहूँगी. जब भी आप इसे इंस्टॉल करें, उसके बाद जिस भी पेज पर आप इसे यूज़ करना चाहते हैं तो उस पेज को एक बार लॉग आउट करके लॉगिन कर लें या रिफ़्रेश कर लें. रिफ़्रेश करने के बाद ही यह एक्सटेंशन इंस्टॉलेशन के पश्चात काम करेगा. तो एक्सटेंशन का नाम है टॉगल चेक बॉक्सेस. अवेलेबल है क्रोम वेब स्टोर में. इस एक्सटेंशन को आप इंस्टॉल करके मल्टी चेक बॉक्सेस एट अ टाइम चेक या अनचेक कर सकते हैं. तो आशा है यह टॉगल चेक बॉक्सेस आपके काम आने वाला एक इम्पॉर्टेंट एक्सटेंशन बन जाएगा. इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेती हूँ. धन्यवाद.